السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد، آپ تمام بچوں کا میں استقبال کرتا ہوں، ویلکم کرتا ہوں ہمارے پروگرام کلرز آف اسلام میں. میں ہوں زید پٹیل اور میرے ساتھ ہے ہنا، سارا، سمرا، اور ہم سب اس پروگرام میں اسلام کی تعلیمات، اسلام کی باتیں خاص طور سے بچوں کے پوائنٹ آف ویو سے سیکھتے ہیں، بات کرتے ہیں. اور آپ ٹی وی پر دیکھنے والے بچوں کے لیے ایک خاص بات ہے کہ آپ سب کو بھی بہت دھیان سے یہ پروگرام دیکھنا ہے، کیونکہ بچے تو آپ بھی ہیں اور زندگی آپ بھی جی رہے ہیں، بڑے آپ بھی ہونے والے ہیں. اور ہم سب کے لیے ضروری ہے کہ زندگی میں اچھی اچھی چیزیں ہم فل کر دیں اور بری چیزوں سے زندگی کو بچائیں. چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں. میرے خیال سے ابھی تک آپ کو ہمارے پروگرام کا فارمیٹ سمجھ میں آ گیا ہوگا. اس پروگرام میں ہمارا ایک سیکشن ہے فیورز آف اللہ، اللہ کے احسان، دوسرا سیکشن ہے ایمان، تیسرا سیکشن ہے عبادت، چوتھا سیکشن ہے آداب، ایتیکٹس، پانچواں سیکشن ہے اخلاق، چھٹا سیکشن ہے اللہ تعالی کے نام، ساتواں سیکشن ہے تزکیہ. یہ سات سیکشنز کا ایک سائیکل ہے. سات ختم ہوتے ہیں پھر سے پہلا شروع ہو جاتا ہے، پھر سات ختم ہوں گے تو پھر سے پہلا شروع ہو جائے گا. تو ہم شروع کر رہے ہیں ہمارے سائیکل کا پہلا حصہ، اور جو ہے اللہ تعالیٰ کے احسان. دیکھو بچوں، اللہ تعالیٰ کے احسان جتنے ہمیں یاد رہیں گے، جتنا دل میں احساس ہوگا، اتنا ہم شکر گزار بنیں گے، اتنا اللہ تعالیٰ کے اچھے بندے بنیں گے. تو ہم نے اللہ تعالیٰ کے احسان دیکھے تھے. اللہ تعالیٰ کتنے احسان ہیں گن نہیں سکتے، کیونکہ اتنے سارے ہیں اور ہمیں کچھ پتا ہے، بہت سارا نہیں بھی پتا ہے. تو آئیے آج ہم اللہ تعالیٰ کے ایک احسان کے تعلق سے کچھ باتیں دیکھیں گے، اور وہ احسان ہے آنکھیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں آنکھیں دی دیکھنے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بتایا وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ. اللہ تعالیٰ نے تمہیں کان دیے، تمہیں آنکھیں دی، اور تمہیں دل دیے اور سوچنے کی طاقت دی. ہاں، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا سورہ نحل میں سورہ 16 آیت نمبر 78، وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ، اللہ تعالیٰ نے تمہیں سننے کی طاقت دی، کان دیے، وَالْأَبْصَارَ، آنکھیں دی، وَالْأَفْئِدَةَ، دل دیے، لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تاکہ تم شکر کرو اللہ کا. تو مجھے آج آپ بتائیے کہ یہ آنکھیں اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے، کتنا احساس ہم لوگوں کو ہے. آنکھیں اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت ہے، کتنی بڑی نعمت ہے وہ ہمیں جاننا چاہیے، دل میں احساس رکھنا چاہیے، بہت ضروری ہے. تو چلو آپ لوگ بتاؤ، آنکھوں کا احساس اگر چاہیے تو کیا دیکھنا ہوگا؟ اچھی چیزیں دیکھنا ہوگا. ہاں، یہ ہے شکر گزاری، یہ ہے اس کا صحیح استعمال. اور ماشاء اللہ، ویری گڈ. ہاں، قرآن پڑھنا ہوگا، یعنی آنکھوں کا ایک اچھا استعمال، اللہ کا کلام قرآن پڑھنے کے لیے. ہاں، آنکھوں کا اچھا استعمال. اور نماز پڑھنے کے لیے آنکھیں، آنکھیں نہیں ہوگی تو نماز نہیں پڑھ سکتے. آنکھیں نہیں اگر کسی کے پاس تو نماز نہیں پڑھ سکتے. پڑھ سکتے ہیں لیکن قرآن پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں پڑھ سکتے. ہاں، اور بتائیے، نالج حاصل کرنا، بالکل صحیح. اور بتائیے، اچھا پتا ہے آپ کو جب کوئی چیز کا احساس دل میں لانا ہے نا، کسی ایسے کی طرف دیکھو جس کے پاس وہ نہیں ہے. تو اس نعمت کا احساس دل میں آتا ہے. اور کس کے پاس نہیں ہوتی آنکھیں؟ اندھے لوگ کے پاس، اندھوں کے پاس، جن جو بلائنڈ ہیں، ہاں ان کے پاس آنکھیں نہیں ہوتی ہیں. آپ ان سے پوچھو آنکھوں کی کیا قیمت ہے. ہم لوگ روز استعمال کر رہے ہیں تو ہمیں اتنا بہت زیادہ قیمت ہے، لیکن جن کے پاس نہیں ہے نا، ان سے پوچھو زندگی اندھیرے میں کیسے گزرتی ہے. ہاں، تو ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اللہ کے احسان بہت سارے ہیں، اتنے سارے ہیں کہ ہم گن نہیں سکتے. اور وہ احسانوں میں ایک بہت اہم احسان ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں آنکھیں دی، اور وہ آنکھوں سے ہمیں کیا کرنا ہے؟ دیکھنا ہے. کیا دیکھنا ہے؟ اچھی چیزیں، اور اچھے کام. یہ بتاؤ، اچھے کام دیکھ کے سیکھنے کا پھر ماشاء اللہ، سیکھنا، دیکھ کر سیکھنا. کیونکہ یاد رکھو لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تاکہ تم شکر کرو. اللہ تعالیٰ نے کان دیے، آنکھیں دی، دل دیے، تاکہ تم شکر کرو.
तो आंखों से इबरत हासिल करते हैं, आंखों से देखकर आदमी गौर करता है, आंखों से कई निशानियां अल्लाह ताला की दिखती है। हाँ, अल्लाह ताला ने क्यों दिया आंखें? अच्छे इस्तेमाल के लिए। ये बताओ, आंखों का गलत इस्तेमाल मुमकिन है? नहीं नहीं है मुमकिन। आपको मिलेगा ये इरेजर, क्यों? ताकि गलती को मिटा सको। आंखों का गलत इस्तेमाल मुमकिन है? बताओ, आप बताओ। हाँ, नहीं है मुमकिन। आंखों से गलत इस्तेमाल कर सकते हैं हम लोग? नहीं कर सकते। कौन बताएगा सही जवाब? कर सकते नहीं कर सकते, मतलब आंखों का गलत इस्तेमाल कर सकते हैं? नहीं कर सकते। कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं। कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? तो कोई कर ही नहीं सकता गलत काम करता है, जैसे कि करना नहीं चाहिए, लेकिन अल्लाह ताला ने चॉइस दिया, अच्छा इस्तेमाल करना है अच्छा करो, और गलत करना है तो गलत। तो कुरान में क्या दिया पता है अल्लाह ताला ने? अल्लाह ताला ने दोनों रास्ते बता दिए और फिर कहा चाहे तो शुक्रगुजार बनो चाहे तो इनकार करने वाले बनो। तो आंखों का सही और गलत दोनों इस्तेमाल मुमकिन है, लेकिन करना क्या चाहिए? अच्छा इस्तेमाल करना चाहिए। अच्छा इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि क्यों क्यों अच्छा इस्तेमाल करना चाहिए? क्योंकि जब हम लोग अच्छा काम करेंगे तो अल्लाह ताला हम लोग को जहन्नम में नहीं डालेगा। अल्लाह ताला हमें जहन्नम की आग से बचाएगा, अल्लाह ताला हमें जन्नत देगा, अल्लाह ताला अच्छे कामों का अच्छा बदला देगा। हल जज़ाए इहसान इल्ला इहसान, अच्छा करेंगे अच्छा मिलेगा, गलत करोंगे तो वही मिलेगा, गलत मिलेगी। तो मुझे बताओ कि आंखों से गलत इस्तेमाल क्यों नहीं करना चाहिए? कौन बताएगा? चलिए, इस जवाब के लिए मैं चाहता हूँ ये पेंसिल्स मिलेगी। हाँ, क्यों आंखों का गलत इस्तेमाल क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि अल्लाह ताला वो आपने बताया बिल्कुल, अल्लाह ताला इनाम भी देगा, अल्लाह ताला सजा भी देंगे, क्योंकि अल्लाह ताला इंसाफ करेंगे सबके साथ। हाँ, और बताइए, गलत चीज नहीं देखना चाहिए? क्यों नहीं देखना चाहिए? मैं देख रहा हूँ, किसी को पता नहीं चलेगा, पता चलेगा नहीं पता चलेगा? पता चलेगा। आप क्या देख रहे हो? अल्लाह को पता चलेगा। आप बोलो, आप जहाँ देख रहे हो, आप देख रहे हो कहाँ देख रहे हैं? आप देख रहे हो कहाँ देख रहे हैं? हम सब क्या देख रहे हैं वो हो सकता है किसी को पता चले किसी को नहीं पता चले, लेकिन कौन है जिसको सब कुछ पता है? अल्लाह ताला को सब कुछ पता है। नजरें अल्लाह ताला को इहाता नहीं कर सकती, देख नहीं सकती, लेकिन अल्लाह की पकड़ सबकी नजरों पर है। आप नजरों से क्या देख रहे हो? अल्लाह ताला देख रहा है क्या देख रहे हो? आप देख रहे हो क्या देख रहे हो? अल्लाह ताला देख रहा है। अल्लाह ताला, आपको पता है आजकल लिखा होता है सीसीटीवी कैमरा वॉचिंग? हाँ, कैमरा, हाँ, बीवेयर। क्यों दिखा होता है? क्योंकि है ना, कभी कुछ चोरी वोरी कर लेंगे, इसलिए। देखा कैमरा लगा हुआ है तो फिर वो क्या करते हैं लोग? नहीं नहीं, तोड़ने जाएंगे तो कैमरा वो भी रिकॉर्ड कर लेगा कि तुमने कैमरे को तोड़ा। हाँ, क्योंकि कैमरा रिकॉर्ड करके भेज देता है। हाँ, लेकिन हम लोग क्या देखते हैं? कैमरा जो होता है ना वो एक जगह लगा है, दूसरी जगह नहीं लगा है। हाँ, इसी जगह पे नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला तो सब जगह पे देखते हैं, अल्लाह ताला सब चीज जानते हैं। जो हम अपनी आंखों से देख रहे हैं ना, अल्लाह ताला जानते हैं, वो अल्लाह ताला के इल्म में है। हाँ, और फरिश्ते रिकॉर्ड कर रहे हैं कि क्या देखा। तो आंखों से क्या करना चाहिए? अच्छी चीजें देखना चाहिए, अच्छी चीजें। हाँ, अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? अफला यंजुरूना इलल इब्ली कैफा खुलिकत, क्या तुम ऊंट की तरफ नहीं देखते हो? अल्लाह ताला ने ऊंट को कैसे बनाया? वइल समाइ कैफा रुफियत, आसमान को कैसे अल्लाह ताला ने उठाया? तो हम लोगों को अच्छी अच्छी चीजें देखकर गौर करने कहा गया। हाँ, अल्लाह ताला ने ये बनाया। अच्छा, आंखों के गलत इस्तेमाल बताओ। टीवी पे अच्छी चीज देखना अच्छा इस्तेमाल है, टीवी पे चल रहा है, और गलत चीज देखना गलत इस्तेमाल जी। और बताओ, और आंखों से गलत चीजें नहीं देखना चाहिए, गलत चीजें नहीं देखना चाहिए, गलत चीजें नहीं देखना चाहिए, क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग दुनिया में हैं, गलत बातें नहीं सुनना चाहिए। बिल्कुल सही। हाँ, तो गलत चीज, गलत बातें आंखों से सुनते हैं? नहीं। कान से क्या चीज से सुनते हैं? कान। यस, तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे हमने आंखों के ताल्लुक से चंद बातें खत्म की और आंखों के बारे में हमने चंद बातें देखी। चलिए आगे बढ़ते हैं, हमारा सेकेंड सेक्शन, और वो है ईमान। ईमान के बारे में, ईमान के बारे में मैं आज आप लोगों को कुछ एक बहुत अहम बात बताना चाहता हूँ।
लेकिन उससे पहले चंद सवाल। ये बताओ, ये जो ट्रक है, दुनिया में रियल ट्रक्स भी होती है, ये तो टॉय ट्रक है। हाँ। हाँ। ये जो ट्रक है इसके अंदर ड्राइवर, बैटरी लगी हुई है। इसके अंदर ड्राइवर कितने होते हैं? बहुत सारे, एक होता है। बताओ ड्राइवर कितने होते हैं? चार। एक या चार? चार। अच्छा बताओ, ये तो टॉय ट्रक है, लेकिन टॉय ट्रक में भी मैं ये खींच रहा हूँ, हाँ? तो अगर मैं यहां से खींचूं और आप वहां से खींचो, ये खींचो, खींचो उधर, खींचो उधर, मैं यहां खींच रहा हूं, तो क्या होगा? कहीं पे भी जा सकती है? कहीं नहीं जा सकती है। कहीं नहीं जा सकती। अगर आप लोग भी यहाँ पे आके खींचने लगो तो ये ट्रक कहीं जाएगी? कहीं नहीं जाएगी। ड्राइवर है जो चाहता है कि गाड़ी सामने से आ रही है, राइट ले लो, राइट राइट लेके बचा लो, और दूसरा ड्राइवर बोलता है नहीं, लेफ्ट लो, लेफ्ट। और गाड़ी के अंदर अगर दो ड्राइवर्स हैं और सामने से दूसरी गाड़ी आ रही है और ये कह रहे हैं कि मैं राइट लूंगा और ये कह रहा है कि लेफ्ट लूंगा, दो ड्राइवर्स, फिर क्या हो जाएगा? एक्सीडेंट हो जाएगा। एक्सीडेंट हो जाएगा, सही है ना? हाँ। गाड़ी में कितने ड्राइवर हो सकते हैं? एक। अगर दो ड्राइवर्स होंगे तो क्या हो जाएगा? प्रॉब्लम, कंफ्यूजन। याद रखेंगे ये बात को, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। चलिए एक और मिसाल मान लो, ये भी शार्पनर्स आप लोगों के लिए गिफ्ट है, हा? लेकिन गिफ्ट के बाद एक एक्टिविटी करनी है। चलो एक काम करो, आपके खुद के शार्पनर यहां पे रखो, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक रखो। ये एक आ गए आपका, है ना? ये लगाओ, इसके ऊपर रखो, इसके ऊपर, हाँ इसके ऊपर रखो। ओके वेरी गुड, इसके ऊपर एक और, आपका टॉप पे, गिराना नहीं। ओ इतना दूर हो गया, क्या करो ना, कभी भी कुछ हो जाए ना तो अल्लाह की मर्जी। इसमें ये शिट वगैरह ये बोलते हैं, कहाँ नहीं, रॉन्ग है ये, हाँ अच्छे वर्ड्स बोलना चाहिए। ठीक है, ये बिल्डिंग किसने बनाई, शार्पनर्स की बिल्डिंग किसने बनाई? चारों ने मिलकर बनाई। ठीक है, अब अगर आप चार खुश हैं और ये बिल्डिंग खड़ी है, फिर आप चारों को आपस में अगर झगड़ा हो गया, मूड खराब हो गया, तो आप क्या करोगे? शार्पनर वापस ले लूंगा अपना। हाँ, तो क्या होगा, इसका क्या होगा, बिल्डिंग का टूट जाएगी, खत्म हो जाएगी बिल्डिंग, हर कोई अपना अपना शार्पनर लेके अलग हो जाएगा। ओके, ये बात भी याद रखो। हाँ, ये बात भी, वो आपका है, वो कौन सा वाला? ये मेरा था। देखो कितना कंफ्यूजन। अब यहाँ ये देखते हैं, जैसे गाड़ी में एक ड्राइवर हो सकता है, दो ड्राइवर है तो एक्सीडेंट हो जाएगा, प्रॉब्लम हो जाएगा, फसाद हो जाएगा। मुझे बताओ, एक गाड़ी के अंदर अगर दो ड्राइवर हो जाए, एक टॉय गाड़ी में भी दो लोग खेलने लगे एक साथ में, प्रॉब्लम हो जाएगा? अगर ये दुनिया में, आसमान में, जमीन में एक अल्लाह के अलावा और माबूद होते, और गॉड्स होते, इस दुनिया में अगर बहुत सारे गॉड्स होते, एक अल्लाह के अलावा और माबूद गॉड्स होते, क्या होता? झगड़ा। छोटी सी कार में इतना प्रॉब्लम हो जाएगा तो इतनी बड़ी दुनिया में कितना बड़ा प्रॉब्लम होगा? बहुत बड़ा, बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा, है कि नहीं? बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा। कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया, वलो काना फीहिमा आलिहतु लिल्लाह लफसदता, आसमान और जमीन में अल्लाह के अलावा और माबूद होते, फसाद हो जाता। सूरह अल अंबिया सूरह 21 आयत नंबर 22। और जैसे आप लोगों ने शार्पनर से ये बिल्डिंग बनाई, जब खुश थे तो बिल्डिंग बना ली, हाँ, लेकिन जब नाराज हुए और आपस में अगर किसी की फाइट हो गई तो हर कोई कहे कि मेरा शार्पनर वापस दो, हाँ, तो क्या होगा? अगर आसमान और जमीन में अल्लाह के अलावा और माबूद होते तो बहुत बड़ी तो प्रॉब्लम हो जाती, सब लोगों का आपस में अगर झगड़ा होता, हर कोई अपनी बनाई हुई चीज लेकर अलग हो जाता। कोई बोलता कि मैंने चांद बनाया, वो लेके गए, मैंने जमीन बनाई, मैंने पेड़ों को बनाया, मैंने ये बनाया, सब चीज अलग हो जाती, सबके आपस में झगड़े हो जाते और हम लोगों का क्या हो जाता? हम लोग मर जाएंगे, हम लोगों का तो क्या हाल होता? तो सही बात क्या है, कि क्या है सही बात, कभी झगड़ा नहीं करने का, मिलजुल के रहने का, कि आसमान और जमीन में एक अल्लाह के अलावा किसी और के हाथ में कुछ नहीं है। तो हम लोग ये देखते हैं कि आसमान और जमीन में एक अल्लाह का कंट्रोल है, वही है बनाने वाला, वही है सब चलाने, सबको चलाने वाला, वही है जिंदगी देने वाला, वही है जिंदगी लेने वाला, वही है बीमारी देने वाला,
वही है ठीक करने वाला, शिफा देने वाला कौन है? अल्लाह। डॉक्टर है? नहीं। डॉक्टर जरिया है, शिफा देने वाला कौन है? अल्लाह देना चाहे शिफा, बगैर डॉक्टर के भी ठीक हो जाएंगे। अल्लाह शिफा नहीं देना चाहे तो कितने भी डॉक्टर्स हैं और कितनी भी दवाएं हैं नहीं ठीक होंगे। कितने लोग हैं ना बहुत दवा लेते हैं फिर भी ठीक नहीं होते हैं, और कितने लोग बगैर दवा के भी ठीक हो जाते हैं। हाँ, दवा लेना चाहिए क्योंकि ये शरीयत है, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया। लेकिन शिफा किसके हाथ में? अल्लाह। कौन ठीक करता है? अल्लाह ताला ठीक करते हैं हमें। तो सब चीज किसके हाथ में है? अल्लाह। अल्लाह अगर अल्लाह के अलावा और माबूद होते तो क्या हो जाता? झगड़ा हो जाता। सब चलाता प्रॉब्लम और झगड़ा और प्रॉब्लम हो जाता, हर कोई अपनी बनाई हुई चीज लेकर अलग हो जाता और कोई किसी और को हराने की कोशिश करता। हाँ, तो हम देखते हैं एक अल्लाह के हाथ में सब कुछ है, ये बात याद रखेंगे इंशाल्लाह। अच्छा देखिए, जैसे मैं मिसाल दे रहा हूँ, अब ये है मेरा मोबाइल। हाँ, ये मोबाइल एक कंपनी ने बनाया। हाँ? अब ये मोबाइल किसने बनाया? कंपनी ने बनाया। किसका मोबाइल है ये? आपका, मेरा है। अब सोचो अगर ये मोबाइल रो रहा है, अगर ये मोबाइल रो रहा है तो ये कंपनी इस मोबाइल के लिए कुछ कर सकती है? नहीं। कर सकती है? नहीं। क्यों? क्यों कर सकती? ये कंपनी इस मोबाइल के लिए कुछ कर सकती है? नहीं कर सकती। कंपनी अगर मोबाइल रो रहा है तो कंपनी कुछ करने वाली है मोबाइल के लिए कि नहीं करने वाली? उसको ठीक करेगी कंपनी। से अब मेरा फोन है, मैं इसे कैसे भी इस्तेमाल करूं? नहीं, अल्लाह ताला तो सब चीज पे पावर रखते हैं, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन इंसानों को अल्लाह ताला ने कुछ अच्छा बुरा करने का चॉइस दिया। अच्छा करना है अच्छा करो, बुरा करना है बुरा करो। अल्लाह की मर्जी के आगे किसी की मर्जी नहीं चलती। लेकिन जहां जो अल्लाह ताला ने चॉइस दिया, मैं आप सबसे सवाल क्या पूछ रहा हूँ, ये कंपनी इस फोन के लिए नॉर्मली कुछ नहीं कर सकती। अगर मैं इसे फेंक भी दूं तो कंपनी जाके वापस उठा नहीं सकती है। क्यों? क्योंकि किसका है फोन? आपका, मेरा है। ये बताओ कि अल्लाह ताला ने आसमान और जमीन को बनाया, बना करके क्या अल्लाह ताला ने किसी और को मालिक बनाया? नहीं। हर चीज का बनाने वाला कौन है? अल्लाह। हर चीज का मालिक कौन है? अल्लाह। हर चीज का मालिक कौन है? अल्लाह। कोई और है मालिक? नहीं। कुरान में पढ़ते हैं हम लोग, बार बार कुरान में आता है लिल्लाही मा फिस समावाती व मा फिल अर्द, अल्लाह ही का है जो कुछ आसमानों में है, जो कुछ जमीन पर है। जो कुछ आसमान पर है, जो कुछ जमीन पर है, किसका है? अल्लाह का है। किसका है? अल्लाह का हक है। अच्छे बताओ ये शार्पनर किसका है? मेरा। आपका है? लेकिन जो भी है आपका, जो भी है आपका, वो दुनिया में है। अल्लाह ताला हमें देते हैं आजमाने के लिए। मान लो आपके पास इतनी चॉकलेट्स है। हाँ, मान लो कि आपके पास 50 पेंसिल आ गए, सब पेंसिल आपके पास आ गए, सपोज। हाँ सपोज आई नहीं तो फिर आप जाएंगे दुनिया से तो सब पेंसिल लेके जा सकते हैं? नहीं। फिर क्या होगा, ये पेंसिल्स कहाँ रहेगी? ये दुनिया में ही रहेगी। फिर कोई और मालिक बन जाएगा। हाँ, हर चीज का मालिक कौन है? अल्लाह। अल्लाह है। अल्लाह ताला के हाथ में सब कुछ है। हाँ, सब कुछ है। हर चीज का कंट्रोल करने वाला कौन है? अल्लाह। तो बनाने वाला भी अल्लाह है, मालिक भी अल्लाह है, चलाने वाला भी अल्लाह है। ये बात हमें याद रखना है, क्योंकि अगर ये बात आपको याद रहेगी तो याद रखो बच्चों, दुनिया में हम सब कमजोर हैं, हमारे पास जो ताकत है ना लिमिटेड है। अल्लाह ताला कौन है? सबसे ज्यादा ताकत वाला है। अल्लाह ताला के पास हर चीज का कंट्रोल है। अगर आप अपना रिलेशन अल्लाह के साथ अच्छा कर लो तो आप बहुत स्ट्रांग बन जाओगे। लेकिन अगर आप अल्लाह ताला से अपना ताल्लुक नहीं जोड़ो तो वो आप कमजोर इंसान हो। बस हम लोग इंसान हैं, लेकिन अगर अल्लाह ताला से ताकत जोड़ दी अगर हमने तो हम स्ट्रॉन्ग, क्योंकि अल्लाह ताला कौन है? अल्लाह के हाथ में सब कुछ है। इंशाल्लाह याद रखेंगे। ये हो गया ईमान के बारे में। ईमान के आइए हम अगले सेक्शन में आगे बढ़ते हैं, और वो है इबादत। इबादत के ताल्लुक से एक चीज, हम लोगों ने ये सीखा था कि इल्म हासिल करना चाहिए इबादत है। आज हम देखेंगे कि इल्म हासिल करना फर्ज है। फर्ज। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
तलबुल इल्मी फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम। तलबुल इल्मी रिपीट करो साथ में, तलबुल इल्मी फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम। इल्म हासिल करना फर्ज है हर मुस्लिम के लिए, कंपल्सरी है। मतलब कंपल्सरी का मतलब कौन बताएगा? मैं। कंपल्सरी मतलब सबके फर्ज है। और हाँ फर्ज वो अगर नहीं करते हैं तो गुनाह मिलता है, गुनाह मिलता है, गुनाह मिलता है। और हम लोगों के लिए बहुत जरूरी है कि हम लोग पूरा करें, पूरा करें। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को एक बहुत इम्पोर्टेंट सवाल पूछने वाला हूँ, सुनो। कुछ लोग बोलते हैं के जाहिल होना अच्छा नहीं, बहुत बुरा है। जाहिल होना यानी क्या? इग्नोरेंट होना बोलते हैं। अच्छा सुनो क्या बोलते हैं, क्योंकि आप बच्चों को मालूम होना चाहिए, सही भी मालूम होना चाहिए, गलत भी मालूम होना चाहिए, ताकि गलत से बच सके। गलत करने के लिए नहीं, गलत से बचने के लिए क्या होते हैं बोलते हैं मालूम है? कि हम लोग जाहिल अच्छे बोलते हैं कि अगर इल्म आएगा तो अल्लाह को जवाब देना पड़ेगा, जाहिल है तो हम कहेंगे अल्लाह मुझे मालूम ही नहीं। क्या बोलते हैं आप लोग? आप में से जो ये सवाल का जवाब देगा ना तो ये ट्रक उसके पास चल के आ जाएगा। मतलब जवाब कौन जवाब देने वाला? सवाल क्या, सवाल क्या है? पहले सवाल बताओ, एक मिनट, जवाब बाद में नहीं, जवाब बाद में, पहले सवाल। सवाल क्या है? सवाल क्या है फिर से बताओ? इल्म हासिल करना क्या है? फर्ज है, जरूरी है, फायदा है। लेकिन लोग क्या बोलते हैं? बोलते नहीं, जाहिल, जाहिल यानी इग्नोरेंट। इग्नोरेंट यानी नॉलेज है कि नहीं है? इग्नोरेंट अगर कोई जाहिल है यानी उसके पास इल्म है? नहीं है, नहीं है। वो बोलते हैं जाहिल होना अच्छा। क्यों अच्छा? क्यों बोलते हैं? अगर इल्म है तो अल्लाह ताला को जवाब देना पड़ेगा। अल्लाह ताला ने कहा नमाज पढ़ो, हाँ अब नमाज कोई नहीं पढ़ा, बोले अल्लाह मुझे मालूम ही नहीं था नमाज पढ़ना है। अल्लाह ताला ने कहा ज़कात दो, किसी ने ज़कात नहीं दिया, बोले अल्लाह मालूम ही नहीं था मुझे ज़कात देना है। किसी ने अल्लाह ताला ने कहा रोजा रखो, और कोई है जो रोजा ही नहीं रख रहा, बोले अल्लाह मालूम ही नहीं था मुझे रोजा रखना है। तो वो क्या कह रहे हैं कि अगर इल्म आएगा तो अल्लाह को जवाब देना पड़ेगा। हाँ अल्लाह मुझे मालूम था ज़कात देना है, नमाज पढ़ना है, लेकिन नहीं पढ़ा मैं। तो वो लोग बोलते हैं कि उससे अच्छा हम लोग जाहिल रहेंगे, हम लोग इग्नोरेंट रहेंगे, तो फिर हम अल्लाह को कहेंगे अल्लाह मुझे मालूम ही नहीं था। हाँ सही बात है, गलत बात है? गलत बात है। अब आप में से जो ये सवाल का जवाब देंगे उनके पास ये ट्रक आने वाले। गलत बात। गलत बात। क्यों गलत है? अब एक मिनट रुको, पहले मैं चाहता हूँ कि आप में से कौन जवाब देने वाले, जरा हाथ उठाओ। आप तीन जवाब देंगे, आप ट्राई करेंगे आपको ही मिलेगा चांस। हाँ चलो नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह घूम के वापस आएंगे। हाँ कौन बताएगा? आप बताओगे? चलो बोलो क्यों गलत है? क्योंकि है ना, जब हम लोग इग्नोर करते ना तब कोई हम लोग से बात नहीं करता, और अगर हम लोग अल्लाह के साथ ऐसा करेंगे तो है ना हम लोग को जहन्नम में डाल दिया जाएगा। अच्छा देखो ये ना, आप बात याद रखो कि अल्लाह ताला बहुत रहम करने वाले हैं इंसानों के साथ, लेकिन इंसान ही है जो गलत काम करते हैं। हाँ तो अल्लाह ताला के तल्लुक से ज़्यादा ये बातें याद रखो कि अल्लाह ताला नेमत देने वाला, एहसान देने वाला है। अच्छा अब जो इग्नोर के बारे में कहा ना, इग्नोर करना है, आप बात कर रहे हो, हाँ समूरा मेरे साथ बात कर रहे हैं और मैं सुन ही नहीं, समूरा इग्नोर किया, वो अलग बात है। यहाँ पे बात ये हो रही है इल्म हासिल करना, नॉलेज। आप कौन सी स्कूल में पढ़ते हो ना? आप स्कूल में बुक्स पढ़ते हो? हाँ। बुक्स अगर आप पढ़ो ही नहीं, एग्जाम आ जाए और तैयारी नहीं की हो, पढ़े ही नहीं हो, तो फिर क्या होगा? जीरो मार्क्स मिलेगा, जीरो मार्क्स मिलेंगे, और फिर मम्मी लोग चिल्लाएंगे, मम्मी डांटेंगे। क्यों डांटेंगे? क्योंकि फेल हो जाएंगे, तो एक ही साल बार बार करना पड़ेगा, तो फेल होना अच्छी बात है बुरी बात है? बुरी बात है। ठीक है, लेकिन ये स्कूल में तो समझ में आता है लोगों को, लेकिन दीन में नहीं समझ में आता है लोगों को। दीन में क्या बोलते हैं? बोले हम जाहिल है तो अच्छा है। ये सही बात है गलत बात है? गलत बात है। तो क्यों गलत है जल्दी बताओ, टाइम खत्म हो रहा है हमारा। क्योंकि वो गुनाह है बहुत। ओके चलो अब मैं आपको जवाब बता रहा हूँ, जवाब याद रखो। हाँ देखो कैसा है मामला, कुरान के अंदर एक आयत है सूरह मुल्क में, सूरह नंबर 67 आयत नंबर 10, अल्लाह ताला ने फरमाया कि जहन्नम में जो लोग होंगे वो कहेंगे लव कुन्ना नस्मऊ, अगर हम सुनते
او ناقل اور سوچتے. ما کننا فی اصحاب السعیر, ہم یہ جلتی ہوئی آگ میں نہیں ہوتے. اگر ہم سنتے اور سوچتے تو یہ جلتی ہوئی آگ میں نہیں ہوتے. مطلب وہ لوگ کیا کرتے تھے؟ سنتے ہی نہیں تھے. آج جانا اچھی اچھی باتیں سکھاؤ نا کسی کو. جیسے کہ ابھی سکھاؤ نا, تو سنتے ہی نہیں. جیسے کہ میں ابھی اس کو کچھ بول رہی ہوں, اچھی بات بتا رہی ہوں, اچھی بات بول رہی ہوں, یہ سن رہی نہیں ہے. ہاں نہیں, دیکھو کیا ہے, آج بہت سارے لوگ بولتے سننا ہی نہیں ہے, سننا ہی نہیں ہے مجھے. ہاں اچھی چیز پروگرام دیکھ کر وہ چینل سے چلے آتے, سنتے ہی نہیں. ایسے نہیں کرنا, ہاں سننا ہے, اچھی اچھی باتیں سننا ہے, ہاں اور اچھی باتیں علم حاصل کرنا ہے. کیوں حاصل کرنا ہے؟ کیونکہ علم حاصل کرنا اچھی بات ہے, کمپلسری. اللہ تعالیٰ نے سوچنے کی طاقت دی, اللہ نے دیکھنے کی طاقت دی علم حاصل کرنے کے لیے, ہے نا بچہ؟ تو دیکھو, تو یہ لوگ جو تھے جو جہنم میں, یہ لوگ کیا بول رہے ہیں؟ سنتے ہی نہیں تھے تو کیا بول رہے ہیں؟ کاش سنتے, کاش ہم سن لیتے. اور کیا بول رہے ہیں؟ اور نہ کھیلو اور سوچ لیتے, سوچتے. جیسے کچھ لوگ ہیں سوچتے ہی نہیں, بولے گئے سن تو لیا لیکن میں سوچنے والا نہیں ہوں. ہاں سننا بھی ہے اور سوچنا بھی ہے, صحیح چیز سیکھنا ہے. اب وہ لوگ سنے بھی نہیں, سوچے بھی نہیں, تو بچ گئے. وہ لوگ بچ گئے, کہاں پہ ہو؟ جہنم کی آگ میں. ہاں جہنم کی آگ میں بچ گئے کیا وہ؟ نہیں بچے نا. تو بچوں دیکھو, یہ جو شیطان ہے نا, انسان کو بولتا ہے تم جاہل رہو, جاہل. ہاں کیونکہ جاہل رہیں گے نا تو شیطان ان کو غلط کام کرا سکتا ہے اور برے کام کرو, برے کام کروا سکتا ہے اگر جاہل رہیں گے. علم حاصل کریں گے نا تو دل کو ہدایت ملتی ہے. ہاں اور دو بار سوچ لیا کرو کرنے سے پہلے, سوچو, غلط کام مت کرو, صحیح چیز کا علم حاصل کرو. تو بچوں یہ بات ہے, علم حاصل کرنا چاہیے. یہ چند باتیں ہم سب کے لیے, یہ علم حاصل کرنے کا سفر ہے. یہ پروگرام کلرز آف اسلام علم حاصل کرنے کے لیے ہے. تو یہ چند باتیں ہم سب کے لیے, اللہ سے دعا کرتے ہیں ہم کہ اللہ تعالی ہم سب کو علم نافیہ, بینیفیشل نالج اللہ تعالی ہم سب کو دیں, اور ہم سب کو علم سیکھ کر اس پر عمل کرنے کی بھی توفیق دیں. تو بچوں دیکھتے رہیے پروگرام کلرز آف اسلام, علم حاصل کرتے رہیے, سیکھتے رہیے, اور زندگی کے اندر اسلام کے کلرز کو داخل کرتے رہیں. اس زندگی اور اچھی اور رنگین اور بھلائی اور نیکی والی ہوتی رہے گی. اللہ تعالیٰ سے دعا, اللہ ہم سب کو صحیح علم حاصل کر کے اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. آمین. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.